नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले एक न्यू फ़ोन जो है OnePlus 6। तो ये है दोस्तों हमारा OnePlus 6 एडिशन। ये आता है दोस्तों दो वेरिएंट में, जो है 6GB रैम एंड 64GB रोम के साथ, और दोस्तों जो इसका दूसरा एडिशन है वो है 8GB एंड 128GB रोम के साथ। तो चलिए दोस्तों इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग करते हैं और जानते हैं इसके कुछ खास फीचर्स। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए चैनल टोटल टॉक्स विद एचडी को एंड प्रेस कीजिए बेल आइकन को फॉर लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों ये है हमारा OnePlus 6 का बॉक्स, जो आता है टिपिकल OnePlus स्टाइल में। ये मिलता है हमें रेड एंड वाइट कलर कॉम्बिनेशन के साथ। पीछे की तरफ दोस्तों हमें मिल जाती है कुछ लिखी हुई इंफॉर्मेशन स्टोरेज के बारे में, और साइड में लिखा हुआ मिलता है हमें द स्पीड यू नीड, और आगे OnePlus 6 का लोगो। अंदर ऊपर की तरफ मिल जाता है हमें अपना OnePlus 6 फोन। पीछे की तरफ मिलता है हमें OnePlus का लोगो, और इसका जो प्रोसेसर है वो लेटेस्ट है स्नैपड्रैगन 845 ड्यूल रियर कैमरा सेटअप। और देखते हैं इसके अंदर के बॉक्स कंटेंट। यहाँ पे अंदर की तरफ मिल जाता है दोस्तों हमें OnePlus 6 का एक कवर, जिसे हम यूज कर सकते हैं इसके बैक की प्रोटेक्शन के लिए। इसके साथ रखी हुई मिल जाती है हमें कुछ यूजर गाइड मैनुअल्स, और इसके साथ ही आता है सिम इजेक्टर टूल, जिससे आप सिम को अपने फोन में इंसर्ट कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों इसमें आपको मेमोरी कार्ड सपोर्ट नहीं होगा, इसकी इंटरनल स्टोरेज का ही आप बस यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मिलता है ब्लैक कलर का केस फॉर फोन प्रोटेक्शन। यहाँ पे आता है दोस्तों USB टाइप A टू टाइप C केबल फॉर डैश चार्जिंग, और ये है हमारा डैश चार्जर। ये आता है दोस्तों 5 वोल्ट आउटपुट एंड 4 एम्पेयर करंट के साथ। बाकी चीजों को रखते हैं दोस्तों साइड में और देखते हैं अपने फोन को। फोन बैक तरफ से आता है मिडनाइट ब्लैक कलर फिनिश के साथ विद फास्ट अनलॉकिंग फिंगरप्रिंट सेंसर। इसका दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर बहुत ही फास्ट है। दोस्तों फोन में मिलते हैं हमें OnePlus 6 का लिखा हुआ इंफॉर्मेशन, जिसमें मिलता है हमें 6GB रैम 64GB रोम, और ऑपरेटिंग सिस्टम है इसमें एंड्रॉइड ओरियो। दोस्तों इसमें मिलती है हमें 3300 mAh की बैटरी। साइड की तरफ देखिए तो साइड में मिलता है हमें अलर्ट स्लाइडर, 3.5 mm जैक, USB टाइप C पोर्ट फॉर डैश चार्जिंग एंड स्पीकर। रियर कैमरा में हमें मिलता है ड्यूल कैमरा सेटअप, जो है 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा। यह है Sony IMX519 सेंसर के साथ, और इसमें OIS एंड EIS बोथ आर प्रेजेंट। पिक्सल साइज है इसका 1.22 माइक्रोन एंड एपरेचर f1.7। सेकेंडरी कैमरा है दोस्तों इसमें 20 मेगापिक्सल विद 1 माइक्रोन पिक्सल साइज एंड f1.7 एपरेचर। फ्रंट फेसिंग कैमरा इसका 16 मेगापिक्सल का है, जो आता है 1 माइक्रोमीटर पिक्सल साइज के साथ। इसमें दोस्तों हम रिकॉर्ड कर सकते हैं 4K 60 FPS रिकॉर्डिंग, और इसमें आप रिकॉर्ड कर सकते हैं 480 FPS सुपर स्लो वीडियो विद 720 रेजोल्यूशन। डिस्प्ले साइज है इसमें 6.28 इंचेस 19:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ, और इसका टाइप है ऑप्टिकल एम्यूल्ड गोरिल्ला ग्लास 5। इसमें मिल जाते हैं हमें सेंसर्स और कुछ शॉर्टकट्स। फेस अनलॉक ये 100 से ज्यादा पॉइंट्स को कवर करके बहुत ही फास्ट अनलॉक करता है। प्लस इसमें मिलता है हमें फिंगरप्रिंट सेंसर फॉर फास्ट अनलॉकिंग, और साथ में मिल जाते हैं कुछ अदर सिक्योरिटी ऑप्शंस लाइक पैटर्न, पिन एटसेट्रा। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप OnePlus 6 को खरीदना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।